मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे के धर्मगुरुओं की बैठक में उन्हें निर्देशित किया गया कि किसी भी धार्मिक स्थल से तेज आवाज़ में लाउड स्पीकर बजता मिला तो संबंधित के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। अधिकारियों ने केवल धार्मिक स्थल परिसर में ही लाउड स्पीकर की आवाज़ आने की बात कही है। आपको बता दें कि जनपद रामपुर की तहसील स्वार में बुधवार को कोतवाली परिसर में नगर समेत ग्रामीण क्षेत्र के धर्मगुरुओं की बैठक उप जिलाधिकारी सचिन राजपूत व पुलिस क्षेत्राधिकारी रवि खोकर की अध्यक्षता में आयोजित हुई, जिसमें पुलिस क्षेत्राधिकारी रवि खोकर ने मौजूद धर्मगुरुओं को बताया माननीय न्यायालय के आदेशों का भी पालन करना है। अब मंदिर, मस्जिदों, गुरुद्वारों में तेज आवाज़ से लाउड नहीं बजेगा। अब धार्मिक स्थलों में निर्धारित ध्वनि के अंतर्गत ही लाउड स्पीकर बजाने हैं। लाउड स्पीकर की आवाज़ धार्मिक स्थल के परिसर से बाहर बिल्कुल ना आने पाए। लाउड स्पीकर की आवाज़ ज़्यादा आने पर संबंधित के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उन्होंने उपस्थित धर्मगुरुओं सहित मौजूद प्रधानों से अपील करते हुए कहा कि धार्मिक स्थल से एक से अधिक लगे लाउड स्पीकरों को उतरवा दें। उन्होंने मौजूद मुस्लिम धर्म गुरुओं से कहा कि यदि कोई मदरसा बिना मान्यता के चल रहा है तो वे शीघ्र अपनी मान्यता कराएं, जिससे उसे भविष्य में किसी समस्या का सामना न करना पड़े। इस दौरान कोतवाली प्रभारी शरद मलिक, शहर इमाम मोहम्मद अहमद खतीबी, मुफ्ती फिराग अहमद खां, किशोरी शुक्ला, मोहम्मद इस्लाम, मोहम्मद यूसुफ रजा, अबरार अहमद, इंतखाब हुसैन, हरवंत सिंह, बाबा नौबत, कुलवंत सिंह, तस्कील रजा, मकसूद अहमद, अनुज बाबा, मोहम्मद रिजवान, धर्मगुरु समेत ग्राम प्रधान नाहिद हुसैन, मोहम्मद हुसैन मौजूद रहे। रामपुर के सभी धार्मिक गुरुओं को बुलाया गया है, उनसे अपील करी गई है कि शासन के द्वारा दिए गए आदेश और माननीय उच्चतम न्यायालय के द्वारा दिए गए आदेश जो मंदिर, मस्जिदों, गुरुद्वारों में लाउड स्पीकर के संबंध में है, उनका अक्षरशः पालन करें और जो निर्धारित मानक वॉल्यूम का तय किया हुआ है उसी मानक के अनुसार कार्य करें और परिसर से आवाज़ बाहर ना आए। साथ ही ये भी अनुरोध किया गया है कि जितनी भी गैर मान्यता प्राप्त मदरसे अगर क्षेत्र में चल रहे हैं तो उनको बंद करें और उनकी जानकारी भी उपलब्ध कराएं। क्या सर ये अभियान चलाकर कार्रवाई की जाएगी गैर मान्यता मदरसों को लेकर के, किस तरीके से? पहले सारा डेटा इकट्ठा किया जाएगा, उसके बाद देखा जाएगा कि किस कार्रवाई की अपेक्षित है, तो जो भी हमारे निर्धारित दिशा निर्देश होंगे उसका अनुरूप कार्रवाई